हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। तो स्वागत है एक और मस्त से व्लॉग में। तो गाइस इस व्लॉग में हम दिखाने वाले हैं आपको MT-15 की ओरिजिनल एग्जॉस्ट साउंड, जो कि कंपनी यामाहा कंपनी के द्वारा प्रोवाइड करवाई जाती है। ठीक है, तो उसका साउंड सुनाने वाले हैं कि कैसा इसका साउंड है। ठीक है, तो गाइस चैनल पर नया हो तो प्लीज़ डू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। तो लेट्स स्टार्ट। तो गाइस स्टार्ट करता हूँ मैं इसको अब। ठीक है, इंजन स्टार्ट हो चुकी है। गाइस इंजन स्टार्ट हो चुकी है। अब इसका मैं साउंड सुनाता हूँ आपको मस्त सा। तो गाइस आपको इसका साउंड मैंने सुनाया कि कैसा ही साउंड देता है यामाहा कंपनी ओरिजिनल। तो आप कमेंट करके बताना कि कैसा साउंड है। वैसे मैं सोच रहा था इस पे नया एग्जॉस्ट लगाने का, कोई अलग सा जो इसमें मस्त सी साउंड निकाले, एकदम लाउड साउंड। ठीक है, तो आप यार मेरे को कोई सजेस्ट कर दो कि कौन सा ये सही रहेगा इसमें लगवाना, क्योंकि मेरे को पता नहीं है यार एग्जॉस्ट के बारे में उतना प्रॉपर। भाई फर्स्ट बार ही बाइक लिया है, मेरे को क्या ही पता होगा यार। इसका साउंड वैसे मेरे को ठीक लगा है ना। मैं आपको एक बार और सुनाता हूँ यार, पसंद सबको अच्छा लग रहा होगा, पसंद आ रहा होगा, इसलिए मैं सोच रहा हूँ चलो एक बार और सुनाई देता हूँ यार, है ना। तो स्टार्ट करते हैं। भाई नॉर्मल साउंड ऐसी है, और जब आवाज़ करते हैं तो भाई देख लिया ना, साउंड मस्त है। बट यार मेरे को थोड़ा सा और लाउड एग्जॉस्ट चाहिए। तो गाइस कमेंट करके बताना कौन सा सही रहेगा। वैसे भाई देख सकते हो लुक क्या मस्त सी लग रही है भाई, एकदम अभी साफ़ किया गाइस थोड़ा सा तो भाई मस्त सी लग रही है। बता देना वैसे और कुछ मैं इसमें मॉडिफाई करवाने वाला हूँ। ठीक है, तो क्या क्या इसमें मॉडिफाई करवा सकते हैं गाइस, कमेंट करके बता दो प्लीज़। मेरे को इतना पता नहीं है, बस इतना पता है मेरे को क्या मॉडिफिकेशन होते हैं, और मेरे को पता नहीं है। तो हाँ, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, साउंड भी पसंद आया होगा आपको। ठीक है, तो यार बताओ यार ये कि साउंड कैसा लगा आपको जो कंपनी प्रोवाइड कराती है। भाई मेरे को तो ठीक लगा भाई। ठीक है, और मैं और तेरा लाउड एग्जॉस्ट चाहता हूँ, तो मैं सर्च करूँगा यूट्यूब पे भी। आप मेरे को कमेंट करके भी बता देना अगर आपको पता हो तो। ठीक है, इसमें कौन सी एग्जॉस्ट सही रहेगी। तो गाइज उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो गाइज प्लीज़ पसंद आया हो तो प्लीज़ डू लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब माय चैनल। तो मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में कुछ नए कंटेंट के साथ। तो वैसे आपको कुछ पूछना हो तो बता देना यार किस टॉपिक की वीडियोज़ बनानी है। ओके, तो मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में। तो लिए बाय गाइस।